अस्सलाम वालेकुम भाई। ये देखो मेरे पास क्लब सेट आया है। मिस्त्री ने इसको चेक किया, चार्जिंग जैक लगाया तो मोबाइल छाट हो गई। अभी ये सेट ऑन नहीं होता। मैं ये चेक करवाता हूँ। ये छाट है, ये देखो, ये देखो। मैं इसको ओपन करूँगा, चेक करवा के आपको ये वीडियो कंप्लीट इंशाल्लाह समझ में आ जाएगी ये छाट कैसे निकलती है। मैं तब तक ओपन करूँ इस सेट को। मोबाइल ओपन हो गई। चार्जिंग जैक जो इसने लगाया तो उस जगह भी चेक करेंगे पहले, तो इसमें फॉल्ट क्या आ गया है। ये देखो फॉल्ट सामने पड़ा हुआ है अभी। ये देखो ब्रिज जो है ना, इसका कनेक्शन ग्राउंड के साथ लगा दिया है उस मिस्त्री ने, उसको पता नहीं चला। तो ये इसको क्या हो गया, मैंने तो जिसे खोला पता चल गया। जिस जगह फॉल्ट आए उस जगह पे चेक करते हैं। ये जो पेस्ट है मैकेनिक की, जो मैंने बनाई थी खुद, मैकेनिक कंपनी जैसी, उससे कनेक्शन ये हटाएंगे। मशीन भी करो। ये देखो मसला हल हो गया। एक जंपर के लिए कस्टमर बहुत परेशान हो गया। मिस्त्री ने ये देखा नहीं क्या फॉल्ट किस जगह पे आया, उसने जैक लगाया, उसने कस्टमर को कहा हमारे पास जो है ना ये ख़राब नहीं हुआ। तो मैंने चेक किया तो ऐसे ही जो फॉल्ट हो गया ना, जंपर से हुआ है।